नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका LNV टीवी में। मध्य प्रदेश के दमोह जिला मुख्यालय पर जबलपुर रेलवे डिवीजन के पॉइंटमैनों ने अपनी आवाज को बुलंद करते हुए अपनी मांगों को लेकर एक आयोजन किया, एक बैठक की और एक कार्यक्रम के दौरान उन्होंने अपनी मांगों को दोहराया। ज्ञात हो कि रेलवे के पॉइंटमैन रीढ़ की हड्डी कहे जाते हैं, जो रेलवे के रेल के परिचालन में एक महत्वपूर्ण भूमिका को निभाते हैं। काफी जोखिम भरा यह कार्य होता है और लगातार उनकी मांगें पिछले लंबे समय से चल रही थी, परंतु एक संगठन न होने के कारण उनकी मांगों को पूर्ण होने में विलंब हो रहा था। इसको लेकर राष्ट्रीय स्तर पर पॉइंटमैनों ने एक अपना संगठन तैयार किया और जिसको लेकर प्रत्येक डिवीजन में आयोजन चलने लगे। बात करेंगे मध्य प्रदेश के जबलपुर रेलवे डिवीजन की, जहां पर लगभग 1300 पॉइंटमैन बतलाए जाते हैं, जो अपनी विभिन्न मांगों को लेकर लगातार अपनी आवाज को बुलंद कर रहे हैं। दमोह जिला मुख्यालय पर रेलवे परिसर में एक जो भवन है जलसा, उसमें आयोजन किया गया, बैठक की गई है। बैठक के दौरान में जहां पर कर्मचारियों ने अपनी बात रखी, तो वहीं दूसरी ओर जहां पर जो उपस्थित अधिकारी थे उन्होंने मांगों को जायज बतलाते हुए कहा कि आप लोग संघर्ष करिए, मांगे आपकी पूर्ण होंगी, आपको सफलता निश्चित रूप से मिलेगी। आइए LNV टीवी के माध्यम से हम आपको दिखलाते हैं क्या कहा यहां पर वक्ताओं ने और किस प्रकार का हुआ आयोजन। आज पॉइंट्समैन के लिए कोई काम नहीं है, लेकिन वो पॉइंट्समैन जो जमीन से 100 फीट ऊपर बिजली कड़कती रहती थी, बरसात होती रहती थी, लेकिन पॉइंट्समैन की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती थी सिग्नल जलाना। अगर सिग्नल जल गया तो गाड़ी चल गई, सिग्नल बुझ गया तो गाड़ी नहीं चल गई। तो आप लोग इतनी हीन भावना से अपने आप को महसूस न करें कि हम पॉइंट्समैन हैं, हमें कोई समझता नहीं है। जिस प्रकार मनुष्य के शरीर में एक रीढ़ की हड्डी होती है जिससे पूरे शरीर का संचालन होता है, वो हड्डी पूरी कंप्लीट नहीं होती। उस हड्डी के बीच में कुछ जॉइंट्स रहते हैं जिसको अपन लोकल लैंग्वेज में गुड़िया बोलते हैं। तो रेलवे में पॉइंट्समैन एक ऐसे पद का नाम है जो सारी रेलवे के क्रियाकलाप को, सारी रेलवे के संचालन को एक यूनिटी में करके बांध के उस कार्य को अंतिम रूप देता है। चाहे वो परिचालन विभाग हो, चाहे वो SNT विभाग हो, चाहे वो इंजीनियरिंग विभाग हो, चाहे वो TRD विभाग हो, पॉइंट्समैन वो डेफिनेशन है जो गाड़ी संचालन में बहुत बड़ी भूमिका निभाता है। आज पॉइंट्समैन आपने देखे होंगे चलती हुई गाड़ी में शंटिंग का कार्य कर देता है कोई माइकल आल जो चलती हुई ट्रेन में आज काम करके कंप्लीट कर दे। हमने वो पॉइंट्समैन देखे हैं जो 20 की स्पीड में गाड़ी की शंटिंग करके गाड़ी को तैयार कर देता है। इसका मैं एक उदाहरण देता हूं आपको। अभी असलाना का पैनल जला था, पथरिया दमोह स्टेशन तक ट्रेन का रनिंग टाइम है 35 मिनट। पैनल जल गया, पथरिया के सिग्नल खराब हो गए, असलाना के सिग्नल खराब हो गए, पॉइंट खराब हो गए, IBH खराब हो गए, लेकिन मेरे पॉइंट्समैनों ने सिर्फ 5 मिनट का डिटेंशन लिया, 40 मिनट में पथरिया से दमोह गाड़ी को पहुंचा दिया। नॉर्मल रनिंग टाइम 35 मिनट का, लेकिन इतना अबनॉर्मलिटी होने के बाद भी पॉइंट्समैन के द्वारा मात्र 5 मिनट का डिटेंशन लिया और गाड़ी को 35 मिनट की जगह 40 मिनट में 5 मिनट के विलंब से दमोह पहुंचाया। स्वीकारा जाएगा। रिस्क अलाउंस, 12 घंटे की ड्यूटी, ये और जो अन्य समस्याएं हैं उन पर सभी पर विचार किया जा रहा है। 12 घंटे जहाँ जहाँ ड्यूटी है वहाँ बार बार जॉब एनालिसिस कराए जा रहे हैं जिससे ड्यूटी 8 आवर हो जाए। केवल यही नहीं है, कई सेक्शन भी ऐसे हैं जहाँ सभी 12 घंटे कर रहे हैं, तो वहाँ भी लगातार जॉब एनालिसिस के द्वारा प्रयोग किए जा रहे हैं कि किसी तरह ड्यूटी 8 आवर हो जाए। इसके बाद रिस्क अलाउंस वाली जो प्रॉब्लम है, इसके लिए आप लोग लड़ते रहें, आप लोग एकत्रित रहें, जिसके द्वारा ये आगे डिमांड पूरी हो सकती है। और भी जो समस्याएं हैं उनका हम लोग निदान कर रहे हैं। बेहतरीन समाचारों के लिए देखते रहिए LNV टीवी, जुड़िए हमसे, हम बनेंगे आपकी आवाज। नमस्कार।